अल्लाह ने तोते को क्यों बनाया, यह जानकर आप हैरान हो जाएंगे। अल्लाह ताला ने तोते को न सिर्फ खूबसूरत रंगों से नवाजा, बल्कि उसे बोलने की सलाहियत भी अता फरमाई। तोता वह परिंदा है जो सुनी हुई आवाजों को याद रखकर उन्हें दोहरा सकता है। कुछ नेक लोगों के घरों में तोते अल्लाह ताला का जिक्र और कुरान की आयतें दोहराते हैं, जो सुनने वालों के लिए हैरत और हिदायत का बायस बनते हैं। तोते की यह खासियत हमें याद दिलाती है कि हमारी जबान से हमेशा अच्छी और नेक बातें निकलनी चाहिए। यह तोता हमें सिखाता है कि अल्लाह ताला की मखलूकात में हिकमत छुपी होती है और जो जबान अल्लाह ताला के जिक्र से मुअत्तर हो वही सबसे बेहतरीन होती है।